कौन सी खांसी के लिए कौन सा कफ सिरप यूज़ किया जाता है। मैं पंकज शर्मा आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल मेडिकल नॉलेज में स्वागत करता हूं। सबसे पहले बात करते हैं ड्राई कफ के लिए, सूखी खांसी के लिए। अगर आपको सूखी खांसी है तो आप लोगों को जो कफ सिरप यूज़ करना है उसके अंदर जो साल्ट पड़ा होता है वो होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन प्लस CPM। अगर आपको सूखी खांसी होती है तो आपको यही साल्ट यूज़ करना होता है। इसके कुछ ब्रांड्स हैं, मैं आपको नाम बताता हूँ। रेक्सकॉफ DX, एस्कोरिल DX और भी काफ़ी कंपनीज के ब्रांड्स अवेलेबल होते हैं, लेकिन साल्ट इनमें यही पड़ा होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन प्लस CPM। आपको दिन में 2 टाइम पीनी होती है। अब हम बात करते हैं वेट कफ के लिए, बलगम वाली खांसी के लिए कौन कौन से कफ सिरप्स यूज़ किए जाते हैं। इसके लिए जो कफ सिरप यूज़ किए जाते हैं उनके अंदर टेर्ब्यूटालाइन, एम्ब्रोक्सोल, गाइफेंसिन और मेंथोल पड़ा होता है। इसके अलावा एक और साल्ट भी यूज़ किया जाता है जिसके अंदर लीवोसॉल्ब्यूटामोल पड़ा होता है प्लस एम्ब्रोक्सोल। ये दोनों साल्ट वाली कफ सिरप्स यूज़ की जाती हैं वेट कफ के लिए। अगर आपको बलगम वाली खांसी है तो आपको ये सिरप पीनी कैसे, आपको 2 टाइम आपको कफ सिरप यूज़ करनी है गर्म पानी के साथ। आपको गर्म पानी के साथ ये कफ सिरप यूज़ करनी है। और भी काफ़ी कफ सिरप्स मार्केट में अवेलेबल हैं, लेकिन जो मैंने आपको ब्रांड्स बताए ड्राई कफ के लिए और वेट कफ के लिए आपको वही यूज़ करने हैं। एक बार मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ। अगर आपको सूखी खांसी है, ड्राई कफ है, तो आपको कफ सिरप जिसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन प्लस CPM पड़ा हो आपको वो यूज़ करनी है। मैंने आपको ब्रांड्स के नाम बताए, रेक्सकॉफ DX और एस्कोरिल DX। और वेट कफ के लिए अगर आपको बलगम वाली खांसी है, आपको कफ बनता है, तो इसके लिए आपको जो साल्ट यूज़ करना है वो होता है एम्ब्रोक्सोल प्लस टेर्ब्यूटालाइन प्लस गाइफेंसिन और मेंथोल। ये 4 साल्ट कफ सिरप में पड़े होते हैं। आपको यही कफ सिरप यूज़ करनी है वेट कफ के लिए, बलगम वाली खांसी के लिए। और इसके अलावा लीवोसॉल्ब्यूटामोल प्लस एम्ब्रोक्सोल कॉम्बिनेशन वाली कफ सिरप भी इसके लिए यूज़ की जाती हैं। डोजेस मैंने आपको बता दी कि सुबह शाम सूखी खांसी के लिए भी और बलगम वाली खांसी के लिए भी जो डोज होती है वो सुबह शाम 2-2 चम्मच होती है। आपकी एज के अकॉर्डिंग डोज होती है। आपको गर्म पानी के साथ यूज़ करनी है। बाकी साथ में कुछ परहेज करने होते हैं। ठंडा पानी, कोल्ड ड्रिंक आपको यूज़ नहीं करनी होती है। 3-4 दिन में आपको रिलीफ मिलना स्टार्ट हो जाता है। अगर आज की वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।